दुनिया की तारीख में एक ऐसी कौम भी गुजरी है जो अचानक गायब हो गई, जैसे हवा में उड़ गई हो। इस कौम का नाम था अनासाजी ट्राइब। ये लोग अमेरिका के डेजर्ट में रहते थे। अपनी ऊंची इमारतों और डिफरेंट सिंबल्स और स्पेस लाइक ड्राइंग्स की वजह से काफी मशहूर थे। मगर एक दिन पूरी कौम गायब हो गई। ना कोई जिस्म मिले, ना कोई कब्र और ना कोई माइग्रेशन के सबूत। साइंटिस्ट के मुताबिक उन पर शायद किसी अननोन डिजीज का हमला था या किसी कौम ने उन्हें मिटा दिया। लेकिन सबसे स्केरी थ्योरी ये है कि वो किसी अननोन फोर्स के साथ राब्ते में थे और वो फोर्स उन्हें ले गई। आज तक कोई नहीं जानता कि वो कौम कहाँ गई। आप क्या जानते हो? क्या ये लोग साइंस का राज है या कुछ और ज्यादा? सब्सक्राइब करें ट्रुथ बाय मेहदी।